जय माता महाकाली। महाकाली का सुंदर वर्णन आप सुने, आनंद लें। वह महाकाली मूर्ति पर सवार है, उसकी शरीर आकृति महाडरावनी है, उसकी दृष्टा बड़ी तीक्ष्ण तथा महाभयावह है। ऐसे महाभयानक रूप वाली वह आदिमाया अट्टहास कर रही है। उसके चार हाथ हैं, एक हाथ में खड़ग, दूसरे में नर मुंड है, तीसरे हाथ में अभय मुद्रा है, तो चौथे में वर है। गले में मुंडमाला है, जिह्वा बाहर निकल रही है, वह पूर्ण दिगंबर है, शमशान भूमि ही उसका घर है। मैं ऐसी मां को प्रणाम करता हूं। हे सिद्ध समुदाय नेत्री आर्य, तुम मंदराचल के पर्वत में निवास करती हो, तुम्हारा कौमार्य ब्रह्मचर्य व्रत अक्षुण है, तुम काल शक्ति एवं कपालिनी हो, तुम्हारा वर्ण कपिल और कृष्ण पिंगल है, भद्रकाली तथा महाकाली रूप में तुम्हें मेरा नमस्कार। अत्यंत कुपित चंडिका रूप में भी तुम्हें प्रणाम। हे सुंदरी, हे मां, तुम ही संकटों को पार करने वाली हो, तुम्हें सदा नमस्कार। तुम मोर पंख की ध्वजा धारण करती हो और नाना भांति के आभूषणों से विभूषित रहती हो, मां मेरी प्रेममयी मां। हे महाभागे, तुम ही कात्यायनी, तुम ही कराली, तुम ही विजया जया हो, अत्यंत उत्कृष्ट शूल तुम्हारा अस्त्र है, तुम खड़क तथा चर्म धारण करती हो। हे ज्येष्ठे, तुम गोपेंद्र श्री कृष्ण जी की छोटी बहन और नंद गुप्त के कुल की कन्या हो। हे पीताम्बर धारिणी कौशिकी, तुम्हें महिषासुर का रक्त सदा ही प्यारा है, तुम्हारा हास उग्र और मुख गोल चक्र के समान है। हे रणप्रिय, हे उमा, हे शाकंबरी, हे माहेश्वरी, हे कृष्णा, केटवनाशिनी, हिरणाक्षी, विरूपाक्षी और धूम्राक्षी आदि रूपों में तुम्हें मेरा प्रणाम। हे देवी, तुम ही वेद श्रवण से होने वाला महान पुण्य हो, तुम वेद एवं ब्राह्मणों की प्रिय तथा भूतकाल को जानने वाली हो। जम्बूद्वीप की राजधानी और मंदिरों में तुम्हारा निवास स्थान है। हे भगवती कार्तिकेय जननी, हे कांतारवासिनी दुर्गे, तुम विद्या में महाविद्या और प्राणियों में महानिद्रा हो, मां मेरी प्रेममय मां। हे देवी, तुम ही स्वाहा, सदा, कला, काष्ठा, सरस्वती, सावित्री, वेदमाता और वेदांत आदि नामों से जानी जाती हो। हे महादेवी, मैंने विशुद्ध चित्त से तुम्हारी स्तुति की है, तुम्हारे प्रसाद से रण क्षेत्र में मेरी सदा विजय होती रहे। बिहर पथ भयजन स्थान, दुर्गम भूमि, भक्तों के ग्रह तथा पाताल लोक में तुम निवास करती हो, संग्राम में दानवों पर विजय पाती हो। तुम ही जम्मणी हो, तुम ही तंद्रा हो, तुम ही मोहिनी हो, तुम ही निद्रा, तुम ही माया, तुम ही लज्जा, तुम ही लक्ष्मी, तुम ही संध्या, प्रभावती, सावित्री तथा तुम ही जननी हो। तुष्टि, पुष्टि, घृति तथा सूर्य और चंद्रमा को और अधिक कांतिमान बनाने वाली ज्योति भी तुम ही हो। तुम ही भूतिमानों की भूति ऐश्वर्य हो और समाधि में सिद्ध तथा चारणाजन तुम्हारा ही दर्शन करते हैं। हे प्रेममयी मां, हे जगत जननी, हे दयामयी जननी, आनंदमयी, स्नेहमयी, अमृतमयी मां, तुम्हारी जय हो। जिस प्रकार बिना पंख के पक्षी अपनी मां की बांट जोड़ते रहते हैं, वैसे ही मां मैं तुम्हारी राह देखते रहता हूं। तुम जल्दी से आकर मुझे दर्शन दो, तुम मेरे मन में शरीर में व्याप्त हो जाओ, मैं तुम्हें समझ सकूं और तुम्हारा दर्शन कर सकूं, ऐसी बुद्धि मुझे प्रदान करो। हे मां, तुम्हारा स्मरण करने से समस्त जीवों के भय का नाश होता है और शांत चित्त से स्मरण करने से अत्यंत शुद्ध बुद्धि तुम देती हो। दरिद्रता, दुख और भय का नाश करने वाली तुम्हारे सिवा कौन? सभी का उपकार करने के लिए तुम्हारा चित्त सदा दया से सुकोमल रहता है। हे जगत जननी महामाए, सृष्टि और प्रलय, जीवन और मृत्यु, इन सूत्रों को अपने हाथों में लेकर जब तुम एक बार
तहास करती हो, उसमें कोटि कोटि ब्रह्मांड बनते और बनकर मिट जाते हैं। मां सृष्टि तुम्हारा लास्य और प्रलय तुम्हारा तांडव है। तुम कराल काल हो, महामृत्यु हो, सृष्टि के पूर्व में केवल तुम ही थी और प्रलय के अनंतर में तुम ही रह जाती हो। मां ओ मां काली दुर्गा और शक्ति तुम्हारा ही तो नाम है। विनाशाय च दुष्कृताम तुम्हारा व्रत है। रक्त बीजों से जब संसार का पुण्य त्राही त्राही करने लगता है, जब धर्म को कहीं पर भी शरण नहीं मिलती है, तब देवी तुम खप्पर और करवाल लेकर अवतार लेती हो। तुम्हारा यह रूप कितना भीषण कितना रौद्र है। मां तुम्हारा विकट रण तांडव, चंडी के दुर्गे मां काली के तुम्हारा यह रूप देखकर तो मैं मेरा हृदय भय से थर थर कांप रहा है। यह भीषण रौद्र रूप, घने घने काले केश खुले हुए हैं, काला डरावना भैरव केश, मस्तक पर नेत्र से क्रोधाग्नि धधक रही है, उससे प्रखर दाहक ज्वाला धाय धाय कर रही है। ऐसा प्रतीत होता है मानो समस्त संसार इस क्रोधाग्नि में भस्म हुआ जा रहा है। दुर्गे तुम्हारे इस तीसरे नेत्र की ज्वाला तुम्हारी और भी दोनों लाल लाल आंखों से चिंगारियां बरसा रही है, उससे कराल किरणें फूट निकलती है। मां भैरवी तुम्हारे मस्तक पर सिंदूर का जो बड़ा टीका है वह भी कितना भयावह और डरावना है, और गले की मुंडमाला उफ इतना भैरव इतना प्रकुप्त। मां तुम्हारा चंद्रहार नरमुंड माला का ही क्यों, यह दोहरी तिहरी मुंडमाला कितनी भयानक कितना विभत्स उन नरमुंडों के मस्तक पर, जब तुमने शमशान का भस्म लगाकर सिंदूर की बिंदी लगा दी। मां यह कैसा विकराल प्रलंकारी रूप, उफ मां तुम्हारी लाल लाल जीभ छाती तक लटक रही है, उससे खून टप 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 चू रहा है। दाहिने हाथ में करवाल है, बाएं हाथ में खप्पर है, करवाल भी खून से लथपथ है, और तुम्हारा यह खप्पर रक्त से भरा खप्पर नाना, यह खप्पर कभी भरेगा, जब तुम अट्टहास करके शत्रु पर झपटती हो उस समय मां इस खप्पर के रक्त में भी एक आंदोलन उठ खड़ा होता है। तुम्हारी प्यासी तलवार और तुम्हारा लहू भरा खप्पर, तलवार की प्यास न बुझेगी न ये खप्पर कभी भर पाएगा। मां सिंहवाहिनी मां, जब तुम सिंह के समान असुरों पर झपटती हो उस समय तुम्हारे मुक्त कुंतल फहरा उठते हैं, आंखों से आग बरसने लगती है, लपलपाती हुई जीभ असुरों के रक्त पीने की अभ्यस्त जीभ, अनादिकाल से तुम असुरों के महानाश में संलग्न हो, पर तुम्हारा खप्पर न भरा, करवाल की प्यास न बुझी, रक्त पीने से भी तुम्हारा जी न भरा। पियो भगवती भैरवी जगत जननी दुर्गे असुर सहारिणी काली के महिषासुर मर्दिनी चन्न मंड नाचिनी, पियो पियो रक्त बीजों के लहू को पियो। उफ यह कितना रौद्र रूप मां, जब तुम अपने होठों को खप्पर से लगाकर रक्त पीने लगती हो उस समय एक क्षण के लिए अपने उन्मुक्त नेत्रों को ऊपर उठाकर नेक मुस्कुरा देती हो, फिर खप्पर से मुंह लगाकर जब उसमें अपनी कराल काल स्वरूपिणी लपलपाती हुई जिह्वा को डुबोती हो, मां चामुंडे पियो पियो असुरों के रक्त को पियो। और मां तुम्हारा तांडव प्रलय की छाती पर तुम्हारा महाविकराल तांडव, शमशान भूमि में तुम्हारा प्रलय तांडव और उसका रौद्र रूप, उस समय तुम खप्पर को सिर पर उठा लेती हो और दाहिने हाथ का करवाल आकाश चूमने लगता है, तुम्हारे काले घने केश हवा में खड़े हो जाते हैं, दोनों नेत्रों में रक्त की आभा होती है, तीसरे से प्रलय अग्नि के क्रोध स्फुलिंग बरसाने लगते हैं, गले की मुंडमाला पद संचालन की गति के साथ कभी कटी के दक्षिण पार्श्व को तो कभी वाम पार्श्व को स्पर्श करती है। तुम्हारी लपलपाती हुई जीभ लाल लाल जीभ
जब ऊपर की ओर मुड़ती है तुम खूब जोर से अट्टहास करके नाच उठती हो, उस समय तुम्हारे पांव के पायजेब और घुंघरू झमझमाझम बोल उठते हैं और तुम उन्मुद तांडव में सुदबुद्ध खोकर नाचने लगती हो। उस समय मां समस्त कोटि कोटि ब्रह्मांड ब्रह्मा विष्णु महेश शेष तुम्हारी नुपुर ध्वनि में अपनी ध्वनि में मिलाकर नाच उठते हैं। सब दिशाएं नर नाग किन्नर गंधर्व तुम्हारे चरणों में भक्ति भाव से मस्तक टेक देते हैं। ओ मां अपनी ज्वाला आप ही संभालो, यह ज्योति मुझसे सहन नहीं होती। हे दयामयी जननी हे कांतारवासिनी अपना रोद रूप समेट लो, मां भैरवी मुझे अपने सौम्य रूप की झांकी लेने दो। हे मां हे दयामयी मां मां तुम्हारा यह सौम्य शांत पावन कोमल करुण प्रेमिल रूप महामाए महादुर्गे मां शक्ति तुम्हारा यह स्नेहिल रूप कितना पावन और सौम्य है। मां नारायणी तेरी जय हो जय हो, मां तुम्हारे चरणों में कोटि कोटि प्रणाम है। मां यदि सचमुच तुम मुद्ध मुझ दीन अनाथ को भी प्यार करती हो तो क्यों नहीं ऐसी अनुकंपा करो कि मुझे अपने और मेरे और अपने प्रेम संबंध में कुछ बदला देती। मेरा कुछ भी नहीं है मां, सब कुछ तुम्हारा है, सब तुम्हारा है, मैं भी तुम्हारा हूं, मैं भी तुम्हारा हूं, तुम मुझसे क्या चाहती हो मैं नहीं जानता, इसलिए केवल आपको नमो नमः बारंबार बारंबार करता हूं। मां कृपा करके मुझे अपना स्वरूप दिखाओ जिससे दुखों की सदा के लिए निवृत्ति हो जाए। क्रीम कालिकाय नमः ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे।